भारत सरकार के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निर्देश पर आज देश भर में एक समन्वित मॉक ड्रिल आयोजित की जाएगी। इस अभ्यास का मुख्य उद्देश्य विभिन्न आपदा स्थितियों जैसे भूकंप, आग, रासायनिक रिसाव या बाढ़ के प्रति राष्ट्रीय, राज्य और स्थानीय एजेंसियों की तत्परता का आकलन करना है। ड्रिल में पुलिस, अग्निशमन विभाग, स्वास्थ्य सेवा, एनडीआरएफ और नागरिक प्रशासन की टीमें भाग लेंगी। साथ ही स्कूलों, कार्यालयों और सामुदायिक भवनों में भी यह अभ्यास किया जाएगा। अधिकारियों ने बताया कि इस मॉक ड्रिल से न केवल व्यवस्था की कमजोर कड़ियों का पता चलेगा, बल्कि आम जनता को भी आपात स्थिति में सही कदम उठाने की जानकारी मिलेगी।